सरकार और सरकारी डिपार्टमेंट्स की नींद तब खुलती है जब हम में से कोई अपनी जान गंवाता है और इस बार तो छोटे छोटे बच्चों ने अपनी जान गंवाई है। मध्य प्रदेश में जहरीले कफ सिरप की वजह से 21 बच्चों की मौत अब तक बताई जा रही है, जिसमें से ज्यादातर 5 साल के अंदर के बच्चे हैं। कोल्ड रीफ नाम के इस कफ सिरप में डाइइथिलीन ग्लाइकॉल, मतलब आसान भाषा में अगर बताया जाए तो फैक्ट्री में इस्तेमाल होने वाला जहरीला केमिकल अलाउड लिमिट से 480 गुना ज्यादा पाया गया है। ये कोई पहला वाकया नहीं है, मतलब गाम्बिया में, उज़्बेकिस्तान में, जम्मू, हर जगह यही कफ सिरप ने मौत का तांडव रचा चुका है। हर बार एक कमेटी बैठती है, रिपोर्ट आती है और फिर वही रिपोर्ट रद्दी की टोकरी में चली जाती है। हालांकि तमिलनाडु गवर्नमेंट ने ये कफ सिरप बनाने वाली कंपनी पर एक्शन लिया और मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने भी डिपार्टमेंट के कुछ ऑफिसर्स पर एक्शन लिया, लेकिन इतने बच्चों ने अपनी जान गंवाने के बाद अभी हाल ही में जयपुर के हॉस्पिटल में लगी हुई आग हो या एसएससी पेपर लीक, भोपाल के गैस ट्रेजेडी हो या फिर कफ सिरप में गई हुई जिंदगियां, सब रोका जा सकता था। पर